Can we start now? It's almost 55 people. Yes, you can start. And Rahul, just I would like to request you, if you can start with your introduction, let the student knows about your background and everything. So hello? Yes. I'll keep on admitting student, you continue. Can we start now? Yes, we can. Okay, sure. Good morning, everyone. Good morning, sir. So I request everyone, first of all, make yourself mute, and let me have a pleasure of introducing myself. Okay, so first of all, thank you very much, Vasudha, for having me to interact. Welcome. And my name is Rahul Bodhankar. I am the designated director of Bodhankar Events LLP. It's basically based in Aurangabad, Pune, Mumbai, and Nasik. These are the three cities where we have offices. So here. Excuse me, sir. Am I audible to all? No, sir. Yes, sir. No, sir. Am I audible? No, sir. No, sir. Parvez, keep your mobile on a mute. Parvez. Yes, ma'am. Please keep your mobile. Yes. Tell me, Rahul. Am I audible? Yes, now yes, I can hear you. Okay, great. So, welcome students and welcome everyone. The future of the hospitality industry, I welcome you from bottom of my heart to this particular webinar. And first of all, thank you very much for UEI Global Institute Pune for allowing me and inviting me for deliver this wonderful audience in a virtual way. So this is one of the notice, like, you know, one doesn't get stopped by anything, neither by corona nor by anything else. We are unstoppable, and we keep on finding out various ways, various medias to get in touch and to keep learning for the things. So today topic was given is all about the entrepreneurship in the hospitality industry. So I am an hardcore entrepreneur. I worked only for 3 years because that is mandatory to get disciplined, self-disciplined, and to learn various things about the administrative areas and kind of things. So, basically, it's all about entrepreneurship. So let me introduce first of all about me particularly. I am a hotel management graduate. I did my certificate course from IIT, that is an Indian Institute of Hotel Management, which was affiliated with the Taj Institute in Pune, in Aurangabad. I did my industrial training, that is called IT and management training, in Hyderabad Taj Residency. It was known as Taj Residency in Bandra Hills. And after that, I was working with several hotels and restaurants. Vasudha, am I still audible, or is there any problem? Yes, you can continue. Yes, you are very much audible. You can continue. 1999 till 2020, almost since 21 years, I am an entrepreneur. So I have started my career by selling vegetable burgers in the theaters. And after that, the journey started. And now I am a designated director of an event management company based in Aurangabad, which we are basically specialist into royal wedding and medical conferences. These are the two segments what we have done. So students, basically, first of all, we need to understand what is so as far as earning is concerned. So there are four ways, whatever the education I had, whatever books I keep on reading. So I could 100% say that one thing is, there are four ways of earning money once you're completing your education. First is, you are becoming an employee of someone. You are becoming self-employed for yourself. You are becoming a businessman, and you can become an investor. These are the four ways of earning money once your education is done. So by these four ways, and each and every way is fine and valid as far as
money earning money is concerned. So aaj aapko ek pehla difference, let me clear you between the businessman and entrepreneur. So businessman and entrepreneur mein sabse bada difference ye hai ki entrepreneur aisa prani hai jo khud ही जानता है कि मैं अगर मैं नहीं रहूंगा तो कुछ चीजें नहीं होंगी. और बिजनेसमैन एक ऐसा प्राणी होता है जिसके पास 5 से ज्यादा लोग काम करते हैं. एंड इफ ही गोज फॉर अ वेकेशन फॉर एटलीस्ट ईयर स्टिल ही सेज दैट ही इज इन अ प्रॉफिट. सो दिस इज व्हाट इज बेसिकली अ डिफरेंस बिटवीन बिजनेसमैन एंड सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन, जिसे हम एंटरप्रेन्योर कहते हैं. सो व्हाट इज एन एंटरप्रेन्योर, इज एक एंटरप्राइज जो रन करता है वो होता है एंटरप्राइज एंटरप्रेन्योर. सो लेट अस अंडरस्टैंड कि एंटरप्रेनर किस तरीके से काम करते हैं, एंटरप्रेनर होने में क्या प्रिविलेज होते हैं, एंटरप्रेनर होने में क्या प्राउड फील होती है. सो आई विल बी शेयरिंग यू वन पीपीटी एंड अलोंग विद सम वीडियोस एज वेल. सो यू विल हैव फन इन दिस एंटायर प्रोग्राम एंड आई होप दैट दिस लॉकडाउन पीरियड विल डेफिनेटली गिव यू समथिंग न्यू टू लर्न आउट ऑफ द एंटायर माई प्रेजेंटेशन. सो लेट्स गेट रेडी फॉर द प्रेजेंटेशन. आई होप एवरीबडी कैन सी माई स्क्रीन. Yes, sir. Fine. So, as I explained you, it's all about the four ways of there of earning money. It's all about employee, self-employed, businessman, and investor. Each and every category of earning money is 100% valid. कोई भी गलत नहीं होती है. हर एक चीज अच्छी होती है एज फार एज एम्प्लॉयज कंसर्न, सेल्फ एम्प्लॉयज कंसर्न, बिजनेसमैन एंड इन्वेस्टर इज कंसर्न. अगर हम लोग इंडस्ट्री के बारे में देखेंगे तो देर आर बेसिकली हम लोग अगर देखना चाहिए तो तीन तरह की इंडस्ट्री होती है हमारे सामने. तो सबसे पहली चीज होती है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, दूसरी होती है ट्रेडिंग इंडस्ट्री और तीसरी होती है सर्विस इंडस्ट्री. नाउ वी आर इनटू सर्विस इंडस्ट्री. आई एम अ हार्डकोर सर्विस इंडस्ट्री प्रोफेशनल. लेट मी शेयर यू वन एग्जांपल. जब लॉकडाउन शुरू हुआ था एंड 21 डेज absolutely like first lockdown was 1.0 was like a vacation, ek chota sa vacation tha ghar ke ghar mein hi, everybody going, fir hum log prime ki movies dekh rahe the and sab cheez ho rahi thi pura properly. We are into event management, I already told you. So jab hamari baat hoti thi to hum log medical conferences ke events karte the to doctors ke hamari sab jaat hoti thi, just a courtesy call. Tab doctor ke sath baat hote hote ek cheez hame samajh aayi ki doctors are most exposed and service industry is most affected. तो एक मोस्ट एक्सपोज और मोस्ट इफेक्टेड, क्योंकि जब भी मेरे लेक्चर्स हुआ करते थे आई वाज कीप ऑन टेलिंग कि ये एक ऐसी इंडस्ट्री है इसको किसी भी रिसेशन का या फिर जागतिक मंदी का किसी भी तरीके का परिणाम इसके ऊपर होता नहीं है. एंड दैट वाज वैलिड, अभी भी वैलिड है वो. लेकिन ये जो सर्विस इंडस्ट्री है ये सबसे बैडली इम्पैक्ट हुई है पूरे पैंडेमिक सिचुएशन में. उसके बावजूद भी आफ्टर दिस 21 डेज ऑफ फर्स्ट लॉकडाउन वी स्टार्टेड रियलाइजिंग आवर सेल्फ, अरे करना क्या है अभी, शादियां कॉन्फ्रेंसेज बड़े इवेंट्स 6-8 महीने तक होंगे नहीं है और ये सब नहीं होंगे तो व्हाट वी कैन डू बेटर. सो अनदर थिंग यू नो लाइक केम इन माइंड कि हम लोग और क्या कर सकते हैं. तो मैन्युफैक्चरिंग में जा नहीं सकते क्योंकि मैं होटल इंडस्ट्री का बैकग्राउंड का पर्सन हूँ, हार्डकोर होटेलियर हूँ, जब तक झुकना नहीं है तब तक काम भी नहीं करने आता है. तो ये सब चीजें जब हम मैन्युफैक्चर करते हैं तो मैन्युफैक्चरिंग में मेरा पहले से कोई पोर्टफोलियो है नहीं. ट्रेडिंग में मैं हूँ नहीं क्योंकि डीलर डिस्ट्रीब्यूटर ये चीजें मैंने कभी की है नहीं, कभी इंस्पायरिंग नहीं की है. तो तीसरी बची इंडस्ट्री वो है सर्विस. और सर्विस इंडस्ट्री में अगर हमें करना है तो करना क्या है, होटल्स बंद हो चुके हैं, एयरलाइन बंद हो चुके हैं, ट्रैवल बंद हो चुका है, टूरिज्म बंद हो चुका है, रेस्टोरेंट्स बंद हो चुके हैं, इटरीज बंद हो चुकी है, बार बंद हो चुके हैं, इवेंट्स बंद हो चुके हैं. करना क्या है, व्हाट इज देयर टू सर्व समथिंग. देन रिसेंटली इन दिस कोरोना सिचुएशन जहाँ पे बहुत सारी कंपनियां बंद हो रही थी, बहुत सारे इंस्टीट्यूशन बंद हो रहे थे, बहुत सारे लोगों को नौकरी से निकाल रहे थे, और हमने हमारी कंपनी ने वी कैन प्राउडली शेयर दैट वी हैव स्टार्टेड वन मोर वेंचर कॉल्ड BCS. आपने TCS सुना होगा ना, तो वैसे ही BCS है, दैट इज कॉल्ड बोधनकर कंसल्टेंसी सर्विसेज. और ये हम लोगों ने चालू किया बाय प्रोवाइडिंग IT एंड मैनेजमेंट पार्टनर टू द प्रोफेशनल्स. तो हम लोग सर्विस इंडस्ट्री के लोग हैं तो हम लोग सर्विस ही करेंगे. तो इसमें हमारे जो डॉक्टर्स है, हमारे जो एडवोकेट्स है, आर्किटेक्ट्स है, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स है, जितने भी प्रोफेशनल लोग हैं वो सभी प्रोफेशनल्स लोगों को हम लोग IT सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, उनका इंटरनेट प्रेजेंस बढ़ाएंगे. सो आगे फिर से बात सर्विस ओरिएंटेड पे. तो एक आदमी जब सर्विस ओरिएंटेड होता है तो सर्विस ओरिएंटेड ही रहता है, मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेडिंग में जाता नहीं है. तो दिस इज व्हाट इज अ सर्विस इंडस्ट्री. ये सबसे इंपॉर्टेंट सर्विस इंडस्ट्री में एक चीज आपको लेट मी क्लियर यू वेरी ब्यूटीफुली इज आपके लिए बहुत एक आज का जो ये नॉलेज रहेगा इट विल बी समथिंग लाइक वर्थ लिसनिंग टू दिस
And Vasudha, you will definitely receive calls and feedback after completing this particular segment. See, basically, हम लोगों को जाना जाता है human being बोल के. हम लोगों को जाना जाता है human being. Have you ever heard कि human doing बोल के हमें कभी सुना गया है? Never. आपने कभी सुना है tiger being, cat being या फिर हमें dog being कभी सुना है? नहीं. Humans को being आता है और बाकी किसी को being नहीं आता है. उसका मतलब ही होता है कि आपका जो करना होता है उसके पीछे आपका होना जरूरी होता है. सो योर बीइंग डिस्क्राइब्ड टू डूइंग इन शॉर्ट इफ आई वांटेड टू से. सो एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ जो मैं नॉर्मली देता रहता हूँ कि आपको अगर एक्सरसाइज करने के लिए सवेरे अगर उठना है 5:30 बजे तो आप नहीं उठते हो और आपको किसी इंपॉर्टेंट असाइनमेंट पे जाना है. आप अभी होटल मैनेजमेंट के स्टूडेंट्स हो, बहुत बड़ा इवेंट है जहाँ पे ब्रेकफास्ट हमें सर्व करना है काफी 1000-1200 लोगों को. यू नीड टू रीच अर्ली, से अराउंड 5:30 काइंड ऑफ थिंग, एंड देन यू विल डेफिनेटली गेट अप अर्ली मॉर्निंग एंड यू विल स्टार्ट मैनेजिंग योर ड्यूटीज एट द सेम टाइम. तो आपको ड्यूटी पे जाने के लिए 5:30 बजे उठना एक आराम से पॉसिबल होता है. प्रोबेबली बहुत सारे स्टूडेंट बिना आराम के भी उठते हैं, लेकिन एक्सरसाइज के लिए उठना हमसे होता नहीं है. तो उठना और नहीं उठना, डूइंग और नॉट डूइंग, द सोर्स इज वे ऑफ बीइंग. मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेनिंग इंडस्ट्री में वे ऑफ बीइंग इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है जितना सर्विस में इंपॉर्टेंट होता है. क्योंकि जब मैं होटल मैनेजमेंट में एडमिशन लेने के लिए था, आई वाज थिंकिंग टू मेक माय करियर इनटू हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री. सो वन ऑफ माय मेंटर मिस्टर डहाले, ही इज नो मोर अनफॉर्चुनेटली, सो ही सेड दैट ऐसी इंडस्ट्री है जहाँ पे तेरे बेटी का बर्थडे रहेगा, तेरा शादी का एनिवर्सरी रहेगा, लेकिन तू दूसरे का बर्थडे मनाता रहेगा, दूसरे का एनिवर्सरी मनाता रहेगा. सो दिस इज वॉट इज द. तो यहाँ पे आप बहुत इंपॉर्टेंट है जब भी आप सर्विस इंडस्ट्री में काम करोगे. सो दिस इज वॉट इज द डिफरेंस बिटवीन एंड बींग. तो बींग लेजी डजंट अलाउ यू टू गेट अप इन द मॉर्निंग, एंड बींग कमिटेड या फिर बींग रिस्पॉन्सिबल अलाउज यू टू गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग एंड गो फॉर अ ड्यूटी, बिकॉज यू आर दैट रिस्पॉन्सिबल पर्सन के आपके बगैर वहां पे चाहे आप चाहे बूफे के पीछे खड़े रहने वाले वेटिंग में हो, या फिर आप सुपरवाइजर लेवल पे हो, या फिर आप F&B मैनेजर लेवल पे हो, या फिर आप जनरल मैनेजर लेवल पे हो, किसी भी लेवल पे होने के बाद आपके पास अगर किसी आपके होटल में या फिर आपके जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें अगर कोई बहुत बड़ा इवेंट है और मॉर्निंग में अगर आपको जाना है तो आपको उठ के वहाँ पे जाना ही जाना होता है. और वो जाना जाने के लिए आपको सबसे ज्यादा इंस्पायरिंग करता है आपका वे ऑफ बीइंग. तो एंटरप्रेन्योर जो होता है ही ऑलवेज प्लेज इन अ बैकग्राउंड, ही डजंट प्ले फोरग्राउंड. नाउ व्हाट इज द फोरग्राउंड एंड बैकग्राउंड? जब भी व्हेनेवर वी गॉट स्टक एट वन प्लेस, हमें कोई चीज में हम लोग अटक जाते हैं, तो सबसे पहला सवाल हम लोग हमारे मन में आता है कि अब मैं क्या करूं. तो इट्स ऑल अबाउट व्हाट शुड आई डू, व्हाट कैन आई डू, मैंने अभी क्या करना चाहिए, मैं आता काय केलं पाहिजे. एवरीथिंग वी टॉक अबाउट डूइंग एंड डूइंग एंड डूइंग, नोबडी टॉक्स अबाउट बीइंग. सो डूइंग इज एवरीथिंग विच इज बेसिकली प्लेड ऑन अ फोरग्राउंड, एंड बीइंग इज समथिंग विच इज ऑलवेज टू बी प्लेड ऑन अ बैकग्राउंड. अब ये बीइंग हर एक के पास होता है. Now everybody is here in this webinar, वो भी एक being है. Now I could say that, you know, अभी total कितने participants है वसुधा, total as of now? 74. Okay, so it's a huge, like 4 participants. Yes. So each and every participants, तुमने मुझे कभी देखा नहीं है, तुमने सुना नहीं है, तुमने मुझे कभी जाना नहीं है, and still institute ने बोला है इसलिए आप लोग आए हैं, लेकिन उसके आने के लिए भी something inspires you to attend this webinar and something inspires you to listen to me. ये तो बहुत सारे लोग यहाँ से निकल भी जाते थे. Open seminars में भी, open forum में भी ऐसे होता है कि there is something like allows us to, you know, take an action for that. Entrepreneur को सबसे important होती है एक चीज जो उसके ध्यान में होनी चाहिए, वो होता है उसका way of being देखना. So he needs to understand always to what is his way of being now. अभी way of being देखने के एक दो तरीके होते हैं. सबसे पहले तो खुद का वे ऑफ बीइंग आइडेंटिफाई करने की कोशिश करो, या तो फिर आपके सामने जो आइडल है उसको देखो, फिर उसको थोड़ा इमेजिन करो कि अगर फॉर एग्जांपल ये आदमी इस जगह पे रहता था तो क्या करता था. ओके, सो फॉर माय एग्जांपल, मेरे आइडल है रतन टाटा. तो अगर ये सब सिचुएशन में अगर रतन टाटा क्या करता हो सकता था, किस तरीके की लाइफ स्टाइल है, ये सब चीजें हमें अगर जब समय हम लोग जब रीड करना शुरू कर देते हैं, हम लोग जब समझना शुरू कर देते हैं, उनसे सीखना शुरू कर दे रहे, तो ऑटोमेटिकली हमारा वे ऑफ बीइंग हमें आइडेंटिफाई हो जाता है, एंड देन डूइंग ऑटोमेटिकली. सो डूइंग इज समथिंग लाइक अ बाय प्रोडक्ट व्हाट योर वे ऑफ बीइंग. जैसे कि आप में से बहुत लोग स्विमिंग करते होंगे, लेकिन कोई गीला होने के लिए स्विमिंग के लिए जाता नहीं है. स्विमिंग करने के लिए आप जाते हो, गीला होना बाय प्रोडक्ट है. सो वैसे ही है कि आप वे ऑफ बीइंग पे फोकस करेंगे तो डूइंग ऑटोमेटिकली आराम से होते रहेगा, जिसमें आपको
सो एंटरप्रेनर क्या होता है, एंटरप्रेनर एक ऐसा आदमी होता है जो डेडिकेशन ऑफ वर्क में बहुत ज्यादा एक्सपर्ट होता है, मतलब हर चीज का अलग अलग डिपार्टमेंट बनाएगा और हर चीज के डिपार्टमेंट में अलग अलग उसमें उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज करके देन यू योर जॉब इज टू टेक एन एरियल व्यू ऑफ व्हाट एवर थिंग्स आर हैपनिंग. तो ये चीज होंगी आपकी वे ऑफ बींग. तो बींग डेलिकेट आपको अलाउ करेगा आपको हर चीज डेलिकेटली वहां पर इंस्टॉल करने के लिए. नेक्स्ट इज समथिंग लाइक इस सभी चीजों में एंटरप्रेनर की सबसे दूसरी एक बढ़िया क्वालिटी होनी चाहिए या फिर होती है बाय डिफॉल्ट होती है, वो होती है एक्नॉलेजमेंट एंड अकम्प्लिशमेंट. स्मॉलर थिंग्स के लिए यू नीड टू एक्नॉलेज फॉर योर सेल्फ. आप खुद को भी एक्नॉलेज करिए, आपके सबऑर्डिनेट्स आपके कलीग्स के लिए भी. अकम्प्लिशमेंट लैंग्वेज एक बहुत पावरफुल लैंग्वेज होती है. तो बहुत बार हमें पूछा जाता है कि अभी आपको होटल मैनेजमेंट में भी आपको बहुत बार पूछा गया कि आप क्या बनने वाले हो, तो कोई बोलेगा एफएनबी मैनेजर बनना है, कोई बोलेगा एग्जीक्यूटिव शेफ करना है, कोई बोलेगा हाउसकीपिंग में काम करना है, कोई बोलेगा फ्रंट ऑफिस में काम करना है, कोई बोलेगा सेल्स में जाना है, कोई उसमें भी और सुपर स्पेशलिटी ढूंढेगा, कोई बोलेगा रिजॉर्ट में काम करना है, कोई पैलेसेस में काम करना है, किसी को क्रूज में काम करना है, किसी को इंटरनेशनल लेवल पे जाके काम करना है, किसी को फ्लाइट पर्सन बनना है. सो देर आर एक्स एंड ऑल दीज आर पॉसिबिलिटीज आर ओपन इन फ्रंट ऑफ यू. नाउ व्हाट इज अकम्प्लिशमेंट इज समथिंग लाइक अदर देन आप लोगों को जो आपको जो बोलना है कि मेरे को ये होना है, इसकी जगह पे आपको एक ही बोलना है कि मैं ये हूँ. ओके, सो फॉर एग्जाम्पल नाउ आई एम इनटू वेडिंग इंडस्ट्री, सो बहुत सारे लोग पूछते हैं कि व्हाट इज योर विश. तो मैं बोलता हूँ कि आई वांट टू सेलिब्रेट वेडिंग द सेवन वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड. तो हर एक दुनिया का जितना एक एक वंडर है तो उसमें मुझे एक एक शादी करनी है. तो ये होगी विशफुल थिंकिंग. तो विशफुल थिंकिंग जो होती है तो ये विश है, मुझे चांद पे जाना है, मुझे सूरज पे जाना है, मुझे मंगल पे जाना है, ये सब चीजें तो विशफुल थिंकिंग है. ये हर चीज होती नहीं है, लेकिन आप जब अकम्प्लिशमेंट लैंग्वेज यूज करना चालू करोगे, लाइक मुझे करना नहीं है, ऑलरेडी मैं हूँ. ओके, सो हु यू आर राइट नाउ. सो आई एम अ जनरल मैनेजर ऑफ एक्स वाई जेड होटल. आई एम अ जनरल मैनेजर ऑफ एक्स वाई. सो आई एम रादर देन आई वॉन्ट टू बी. सो एंटरप्रेनर, आपने किसी भी एंटरप्रेनर, आप चाहे छोटे से छोटे ठेले वाले से मिलिए या फिर बड़े से बड़े रेस्टोरेंट चेन ओनर से मिलिए या फिर उनके उनकी पूरी कमिटी से या फिर उनका जितना भी रिसोर्सेस है उनसे मिलिए, एवरीबडी विल स्पीक इन अकम्प्लिशमेंट लैंग्वेज. नोबडी विल स्पीक यू इन आई वांट टू बिकम, आई वांट, नो, इट्स ऑल अबाउट आई एम. सो वी आर ऑलरेडी देयर. तो हम लोगों ने 3 ईयर 5 साल में हम लोग वहाँ पे कंपनी हमने चालू कर दी है. सो दिस लैंग्वेज विल डेफिनेटली इम्प्रूव द एंटरप्रेन्योरशिप इवन इफ यू डोंट हैव दैट पर्टिकुलर. सो दिस इज व्हाट इज एक्नॉलेजमेंट एंड अकम्प्लिशमेंट, जो हमारा सर्विस इंडस्ट्री का मेन गाभा है. इसे हम बोलते हैं कि ये हार्ट है कि आप लोग हर चीज में, आपने देखा होगा कि आप why do a person pays 100 rupees and 150 rupees for a mineral water bottle when it comes in a hotel, जो बाहर 20 रुपए मिलती है. उसका रीजन ये है कि उसको डे वहां से जहां से वो एंट्री करता है वहां से सिक्योरिटी का चेकिंग इंडस्ट्री में होता है, तो वो चेकिंग बोल के नहीं लगता. ये चेकिंग अगर पुलिस करेगी तो इट विल बी इंसल्टिंग, लेकिन अगर कोई होटल करेगा तो इट विल नॉट बी इंसल्टिंग, इट्स एन ऑनर. सो फॉर एग्जाम्पल यू आर बीइंग इनवाइटेड बाय JW एंड JW में आप जा रहे हो, वहां पे आपका चेकिंग हो रहा है, तो चेकिंग इज एन ऑनर. तो चेकिंग करने का तरीका भी ऑनर की तरह होता है, एक्नॉलेजमेंट. सो दिस इज व्हाट इज बेसिकली सम क्वालिटीज व्हाट आई एम डिस्कसिंग अबाउट स्पेशली सर्विस इंडस्ट्री एंटरप्रेनर. नाउ मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेडिंग में जाएंगे जहां पे कस्टमर के साथ बहुत कम रिलेशन आते हैं. फॉर एग्जाम्पल अगर किसी कंपनी में हम लोग जाके, अगर मेरी कंपनी मैन्युफैक्चरिंग है, जैसे अभी कोरोना के पीरियड में बहुत सारे वो सैनिटाइजर, ऑटोमेटिक पैडल वाले सैनिटाइजर स्टैंड निकले हैं. नाउ दिस मैन्युफैक्चरिंग डजंट रिक्वायर फेस टू फेस कस्टमर के साथ बात करने को, उसका उसका चांस ही कुछ होता नहीं, बिकॉज हिज जॉब इज मैन्युफैक्चर. डीलर को भेज दो और डीलर डिस्ट्रीब्यूटर को भेज दो, डिस्ट्रीब्यूटर डीलर को भेजेगा, डीलर वहाँ पे दुकान में खड़ा रह के भेज देगा. दिस इज वॉट इज द करंट सिनेरियो ऑफ मैन्युफैक्चरिंग एंड ट्रेडिंग इंडस्ट्री का. सर्विस इंडस्ट्री में इवन अ स्मॉल पर्सन, whether he may be utility person or a sweeper, he is an interaction with the customer directly. So that's why accomplishment, acknowledgement and humbleness, ये चीजें तो by default आती है, और जब तक सर्विस इंडस्ट्री का entrepreneurship का सवाल है तो this has to be there by any case. Now just to move ahead, here what we need to use is, आपने बहुत सारा आपके पास कुछ soft skill के ट्रेनर्स होंगे और कुछ लोग होंगे, उसमें आपने देखा भी होगा कि देर आर 3 C's ऑफ कम्युनिकेशन. व्हाट वी आल्सो नीड टू फोकस ऑन इज ऑल अबाउट क्लैरिटी, कॉन्फिडेंस एंड कन्विक्शन. नाउ यू मस्ट हैव सीन देर आर सो मेनी पीपल हु आर हैविंग एक्सेलेंट क्लैरिटी इन देयर कम्युनिकेशन, एक्सेलेंट कॉन्फिडेंस इन देयर कम्युनिकेशन, बट स्टिल दे डोंट गेट रिजल्ट आउट ऑफ इट.
Vasudha, I'm afraid, how much time do we have? So can I show them some video just to clarify the things? Yes, sure. You sure, Rahul, you can share the videos, not an issue. Okay, now boys, basically, I am going to show you your favorite movie ka scene main bata raha hu aapko, taki aapko usme se bahut sara turant samajh mein aa jayega. No, some people has excellent clarity in their communication and confidence. Conviction is not there. So conviction nahi hone ke baad क्या होता है, दिस वन ऑफ माय फेवरेट नॉर्मली एक सीन है जो मैं हर मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम में दिखाता हूँ, जो मेरा पूरा फुल डे का ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है. वी जस्ट गो थ्रू एंड रन थ्रू दिस काइंड ऑफ स्लाइड्स वेयर यू विल डेफिनेटली एंजॉय एंड डेफिनेटली गेट अ डिफरेंस बिटवीन व्हाट हैपेंस व्हेन कन्विक्शन इज नॉट देयर. नाउ जस्ट एंजॉय द क्लिप ऑफ 2 मिनट. एंजॉय द राजा गांधी मोच जने को राजे शंकर सुगम केसरी नंदन जय गुरुदेव महाजगवंदन भगवान राम काज करी देखो प्रभु जी रस सुन लो राम अपन सी नहीं एक्चुअली मैं बहुत प्यारा नाम तुम्हें पहले कभी नहीं देखा हमारे कॉलेज में तो नहीं मैथ्स के साथ और क्या तुम अब इस किसी के साथ डांस करने के क्या है कि रोहित रोहित अच्छा अच्छा तो तुम रोहित की बहन नो एक्चुअली मैं भी सिली रोहित और मैं तो बहुत गहरे दोस्त बल्कि दोस्त क्या मैं तो कहूंगा वो मेरे भाई जैसा जस्ट वन डांस आई एम रियली सॉरी पति अगर मैं तुमसे ये कहूं कि तुमसे प्यार करता हूं प्लीज मी Now just see the clarity and confidence what Aamir Khan has towards the Preeti Zinta. Meri har saans, meri har dhadkan, mere har pal mein tum ho aur sirf tum Shalini. Mujhe yakeen hai ki main sirf isliye janma hoon ki tumse pyar kar sakun. Aur tum sirf isliye ki ek din meri ban jao. Tum meri ho Shalini. Aur agar tum apne dil se poochogi to jaan logi ki main sach keh raha hoon. Excuse me, तुम कौन हो? अपने भाई रोहित को नहीं पहचानते? तुम रोहित हो? मेरा मतलब तुम भी रोहित हो? So sorry, मैं समझा शालिनी उस दूसरे रोहित की बहन है. अब वो देखो, वहाँ बैठा है. Hi समीर. Hey रोहित. समीर? तुम्हारा नाम समीर है? तो आज तक तुम मुझसे झूठ बोलते रहे. ये तुमने अच्छा नहीं किया. Now this is something like when we have a excellent clarity and communication, but conviction is absolutely not there. Now let me take you to the another round of the same movie and same character having the same dialogues. लेकिन यहाँ पे अभी क्या है? यहाँ पे clarity भी है. कॉन्फिडेंस भी है और सबसे इंपॉर्टेंट है कन्विक्शन. व्हाट इज कन्विक्शन? इज समथिंग लाइक यू बिलीव दैट व्हाटएवर इज द बेस्ट. सो लेट्स लिसन टू द डायलॉग्स एंड लेट लिसन टू द दिस एंटायर शेयरिंग एज वेल. हेलो हेलो Rahul, I think there is some audio. Audio is not there? Yeah. Boys, hello? Audio to hai nahi wahan pe aayega abhi. No, ma'am, we can't hear him. Okay. We can't hear audio. Not. And the disturbance is here in audio.
सिर्फ सिर्फ तुमसे प्यार करता हूँ। मेरी हर सांस, मेरी हर धड़कन, मेरे हर पल में तुम हो, सिर्फ तुम हो शामिल। मुझे यकीन है कि मैं सिर्फ इसलिए जन्मा हूँ कि तुमसे प्यार कर सकूँ। तुम सिर्फ इसलिए कि एक दिन मेरी बन जाओ, तुम मेरी हो शामिल। अगर तुम अपने दिल से पूछोगे तो जान लोगे कि मैं सच कह रहा हूं। शालिनी, क्या हो रहा है सब? ओके, सो लेट मी टेक यू टू द पीपीटी अगेन। टू दीज आर द बेस्ट एग्जांपल्स ऑफ हैविंग अ क्लियर डिफरेंस बिटवीन क्लैरिटी, कॉन्फिडेंस एंड कन्विक्शन। नाउ अर्लियर सीन वी कुड सी दैट यू नो अननोन लड़की को आमिर खान जाके डायरेक्टली कुछ बोल देता है और जिंदगी बंदगी जैसे डायलॉग भी मार लेता है। फिर भी ही गेट अ गुस्सा फ्रॉम दैट गर्ल्स बॉयफ्रेंड, बट सेम डायलॉग्स 100% कन्विक्शन के साथ। सो बेसिकली एम्प्लॉई एंड सेल्फ एम्प्लॉई, लाइक एंटरप्रेनर एंड एम्प्लॉई में एक फर्क जो होता है वो होता है कन्विक्शन का एक थिन लाइन। देयर इज अ थिन लाइन बिटवीन, अभी तक आपके साथ मैंने जितना भी कॉन्वर्सेशन किया है, चाहे वो आपका वे ऑफ डूइंग और वे ऑफ बीइंग में हो, चाहे अभी क्लैरिटी कॉन्फिडेंस में की बात हो, तो ये सभी चीजों में एक थिन लाइन है व्हाट एन एंटरप्रेन्योर शुड अंडरस्टैंड एंड शुड लर्न आउट ऑफ इट, कि ये सब चीजों में हमें किस तरीके से होना है ताकि हमारी चीजें ऑटोमेटिकली कंपाइल हो जाएंगी एंड देन अकॉर्डिंगली वी विल कोऑर्डिनेट। सो आई होप दैट एवरीवन हैज अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट ऑफ कम्युनिकेशन, बिकॉज सर्विस इंडस्ट्री में एक ही चीज होती है, वो है कम्युनिकेशन। सबसे इंपॉर्टेंट आपकी एसेट जो है सर्विस इंडस्ट्री में वो है कम्युनिकेशन, और आपको अगर कम्युनिकेशन अच्छा करना है तो आपको सबसे अच्छा लिसनर बनना पड़ेगा। तो मराठी मध्ये एक म्हण आहे की तुम्हाला जर उत्तम वक्ता व्हायचं असेल तर पहिले उत्तम श्रोता व्हा। सो इफ यू वॉन्ट टू बिकम अ गुड स्पीकर देन यू नीड टू बिकम अ गुड लिसनर। सो व्हॉट इज अ लिसनिंग? नाउ लिसनिंग इज बेसिकली अ वंडरफुल आर्ट विच एव्हरी वन हैज द कैपेसिटी ऑफ लिसनिंग। एव्हरी वन हैज सर्टन लिसनिंग पावर। हम लोग सुनते हैं अलग अलग तरीके से और अलग अलग तरीके से उसको हम लोग आगे फॉरवर्ड कर लेते हैं। एक चाइनीज विस्पर नाम का काफी सारा एक एक्सरसाइज भी आपने देखा होगा, लेकिन चाइना को हमने भी बैन कर दिया है, तो आई वुड लाइक टू हैव अ देसी काइंड ऑफ छोटा सा हम लोग अभी सुनेंगे। वसुधा, आई नीड थ्री वॉलेंटियर्स फॉर दिस, सो एनी थ्री वॉलेंटियर्स कैन मेक देमसेल्फ अनम्यूट एंड पार्टिसिपेट इन दिस एक्सरसाइज। सो Join, unmute your phone and please join for the activity. Just to three students. Yes, sir. Ronak, my name is Aditya Pasma. Hello. Okay, Ronak. I'm and... from UA Pune. Yes, sir. Who are three are there? Please unmute your phone. Boys, please unmute your phone first. Then, yes. Okay. Ronak Sharma is there. Ma'am, Aditya Pasma. Hello. Okay. Aditya. Okay, Aditya is there. Round Aditya. Guys, all three are ready. All three. I'm Ashutosh here. Okay, Abu. So Ashutosh is also there. So all three are ready. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Yes, sir. जब हम लोग training लेते हैं, जब physically हम लोग एक छोटा सा exercise करते हैं, आपको एक-एक को बाहर भेज के. लेकिन अभी यहाँ पे हम लोग वर्चुअल एक्सरसाइज करना है, लेट्स होप दैट किस तरह से हो जाएगा। नाउ फर्स्ट इज आशुतोष, आई विल मतलब सभी सुन सकते हो, लेकिन अभी ऐसा हमको इमेजिन करना है कि सिर्फ आशुतोष सुन रहा है। सो आशुतोष, आई एम गोइंग टू टेल यू वन स्टोरी। तो लिसनिंग में कैसा फर्क पड़ता है, सबसे इम्पोर्टेंट आपको लिसनिंग में किस तरह के फिल्टर्स आते हैं, दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड। आशुतोष, मैं आपको एक छोटा सा स्टोरी बताऊंगा जो आपको लिसन करना है और उसको ध्यान में रखना है और उसको सेव भी करना है, और उसके आगे क्या करना है आपको मैं बताऊंगा। एक ही बार रिपीटेशन फॉर दैट। ओके आशुतोष, सर्टेनली सर। ओके ग्रेट, फाइन। सो नाउ टाइम स्टार्ट्स नाउ। लल्लू यादव अपने बहन की बीवी के साथ नौकरी की तलाश में गांव से शहर जा रहा था। रस्ते में आम का पेड़ देखा, अंगूर तोड़ के खाए और मैकडोनल्ड्स में जाके नहाया। ओके, दिस स्टोरी I can't hear you, sir. It's what you told. Have you heard the story?
I heard the story. Okay, now you need to recreate that story to Ronak. रौनक को बोलना है रौनक ला सांगा की थी स्टोरी पूर्ण रिक्रिएट कराई है कैन यू प्लीज रिपीट मी वंस अगेन सर स्टोरी विल नॉट बी रिपीटेड हेलो आशुतोष प्लीज रिस्पॉन्ड आशुतोष यू आर देयर ओके एनीबडी हैज अंडरस्टैंड एनीबडी हैज लिसन दैट स्टोरी Ronak, have you listened to the story? So the story wasn't clear. Okay. And the voice was breaking in between. Okay. Yeah, yeah, story was not clear. Okay, let's try for everyone now. So I am going to see, guys, basically what happens, आपको मैं एक story बोलूँगा, वो story में आप आपका meaning लगा देते हो as far as listening is concerned. So the story was, लल्लू यादव अपने बहन की बीवी के साथ नौकरी की तलाश में गांव से शहर जा रहा था और रस्ते में आम का पेड़ देखा अंगूर तोड़ के खाए और मैकडोनल्ड्स में जाके नहाया नो सबसे पहली चीज आती है लल्लू यादव अपनी बहन की बीवी के साथ तो बहन की बीवी ये क्या चीज है तो आप लोग बोलेंगे बहन की बीवी नहीं बीवी के बहन के साथ जा रहा था तो यू नो दिस काइंड ऑफ लिसनिंग एक्सेस द लिसनिंग काइंड ऑफ फिल्टर जो आपके होते हैं विच नॉर्मली स्टॉप्स यू और हम लोग अगर देखेंगे हमको कम्युनिकेशन करना है जैसे कि फॉर एग्जाम्पल पनीर बटर मसाला हमें बोलना है तो हम लोग पी बी मसाला लिख के देते हैं तो वो पालक बटर मसाला भी हो सकता है तो बेसिकली द थिंग इज हम हमारी तरफ से जब भी हम लोग कम्युनिकेशन करते किसी एक को कम्युनिकेट करने के लिए दूसरे को कम्युनिकेट करने के लिए बोलते हैं नॉर्मली वी हैव दिस काइंड ऑफ फिल्टर्स एज फार एज लिसनिंग इज कंसर्न नाउ नाउ फॉर कम्युनिकेशन यू नीड टू बिकम अ वेरी गुड लिसनर दैट इज द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग एज फार एज योर कम्युनिकेशन स्किल्स आर कंसर्न सो व्हेन इट गोज इन हैंड तो सबसे पहले आपको होता है कि लिसनिंग यू नीड टू बिकम अ गुड लिसनर After that, you need to become a good communicator. Then it's all coming about doing and being. So, ये सब शुरुआत जो होती है, तो आपको, for example, बाला साहब ठाकरे के lectures अच्छे लगते हैं, उनका भाषण भी बहुत अच्छा लगता है, isn't it? आपको अटल बिहारी वाजपेयी का भाषण भी बहुत अच्छा लगता है, किसी को राहुल गांधी जी का भाषण भी बहुत अच्छा लगता होगा। तो वहाँ पे जब हम सुनते हैं, तो सबसे ज्यादा सुनने के बाद अगर ये चीज हमें ध्यान में रहती है, that means we are providing a perfect listening to that particular speaker. और उसमें से जैसा मैंने आपको परसों में यू नो लाइक आई एम अ रोटेरियन आल्सो एंड फर्स्ट टाइम हमारे डिस्ट्रिक्ट असेंबली हुआ था जूम पे ही हुआ था दैट वाज इन वेबिनार एंड आई एम फॉर्चुनेट इज इनफ टू लिसन शिव खेरा एक दो डायलॉग्स होते हैं और वो डायलॉग हमें ध्यान में 100% हमें ध्यान में रहते हैं तो शिव खेरा जी का वो जो हमारा स्पीच चल रहा था तो उसमें उन्होंने एक बेहतरीन एग्जाम्पल दिया आई जस्ट वॉन्टेड टू शेयर विथ यू ही सेड दैट समबडी आस्क्ड नेल्सन मंडेला अबाउट कि आप 27 years you were in jail तो आपने वो 27 साल में क्या किया तो नेल्सन मंडेला answered that I was preparing myself to become a president okay so एक परसों हमने वन डे नाम की छोटी सी मूवी देखी जो प्राइम अमेजोन प्राइम पे थी उसमें अनुपम खेर का रोल था और अनुपम खेर मॉर्निंग एक्सरसाइज के टाइम कोई उनको पूछता है कि अरे आप तो रिटायर हो चुके हो 60-65 साल के अभी तो घर में आराम करो उन्होंने ये कहा था कि अगर शरीर को तकलीफ नहीं देंगे तो शरीर साथ भी नहीं देगा तो कुछ ऐसे डायलॉग्स होते हैं मूवीज में से ही जो हमें इंस्पायर कर जाते हैं हमारी एंटरप्रेन्योरशिप स्किल जो है वो डेवलप होती है उसमें से एंड देन वी स्टार्ट मूविंग अराउंड सो जब ये कहा था नेल्सन मंडेला ने जब ये कहा था कि 27 years आई वॉज प्रिपेयरिंग माई सेल्फ टू बिकम एन प्रेसिडेंट सो लॉकडाउन इज एन अपॉर्चुनिटी फॉर एवरीवन टू डिक्लेयर समथिंग being as an entrepreneur in this hospitality industry and do something else. So lockdown ये हमारे लिए एक शाप नहीं है इनफैक्ट एक वरदान है क्योंकि हम लोग इतने भागते हैं डे टू डे एक्टिविटीज में कॉलेज लाइफ में हो या प्रोफेशनल लाइफ में हो लॉकडाउन हैज रियली गिव मी पर्सनली ऑफ इंट्रोस्पेक्ट माई सेल्फ एंड स्टार्ट थिंकिंग इन अ वेरी डिफरेंट वे सो बाई दिस पर्टिकुलर वे आई कुड एक्चुअली स्टार्ट माई अनदर वेंचर ऑफ BCS एंड इट्स अ प्रोडक्टिविटी ऑफ lockdown of due to corona COVID-19 and that allows me so what allows me of starting a new venture is all about the entrepreneurship skill whatever I have now let's come to the very fine and very important aspect of the entrepreneurship in hospitality is first of all there are two types of people so normally I don't want to discriminate anyone but reason and result oriented लोग होते हैं
रीजन ओरिएंटेड लोग जनरली एंटरप्रेन्योर नहीं बनते हैं, सिर्फ रिजल्ट ओरिएंटेड लोग ही एंटरप्रेन्योर बनते हैं. बिकॉज रीजंस आर वैलिड बट दोज आर यूजलेस. सो दिस इज अ बॉटम लाइन ऑफ माय स्टेटमेंट. रीजंस आर वैलिड बट दोज आर यूजलेस. रीजंस वैलिड होते हैं, 100% वैलिड होते हैं, लेकिन यूजलेस होते हैं. नाउ आई हैव एक्सपीरियंस दिस काइंड ऑफ एक्सरसाइज विद माय ओन लाइफ. लाइक यू नो माय फादर वाज एडमिटेड इन हॉस्पिटल एंड आई वाज इन ऑफिस. सो इट्स ऑल अबाउट वन थिंग इज यू नो पीपल मे से दैट अरे पापा आपके हॉस्पिटल में एडमिट है और आप ऑफिस में कैसे हो. उसके लिए दो रीजन है कि जहाँ पे एडमिट है वो मेरे अच्छे दोस्त हैं, आई ट्रस्ट माई डॉक्टर्स, और वैसे भी मैं वहाँ पे बैठ के कुछ कर नहीं सकता हूँ. वॉट एवर इज बीन डन बाय दैट विल बी डन बाय माई डॉक्टर्स ओनली, जो जिनके ऊपर मैं भरोसा रखता हूँ. नाउ अनदर थिंग इज लेट मी फोकस ऑन माई पार्ट एज वेल एज एन रिजल्ट. तो हम लोग बहुत बार रियलिस्टिक जो उसको बोलते हैं ना कि आधा ग्लास भरा है आधा ग्लास खाली है, तो डिप्रेशन वाला आदमी बोलता है कि आधा ग्लास खाली है, और ऑप्टिमिस्टिक आदमी बोलता है आधा ग्लास भरा है. लेकिन रियलिस्टिक आदमी क्या करता है, वो जो आधा ग्लास भरा है उसको पी लेता है. सो दिस इज समथिंग लाइक ऑप्टिमिस्टिक नेगेटिविटी एंड रियलिस्टिक अप्रोच. सो रीजंस आर वैलिड. हर एक रीजन वैलिड होता है. हॉस्पिटल का रीजन वैलिड होता है, घर का रीजन वैलिड होता है, काम का रीजन वैलिड होता है, ट्रैफिक जाम का रीजन वैलिड होता है, लेकिन दोज आर यूजलेस. तो एक छोटा सा एग्जाम्पल मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम में मैंने एक बार किया था. तो एक पार्टिसिपेंट केम लेट एंड आई आस्क नाउ लिसन टू दिस वेरी केयरफुली. वन पार्टिसिपेंट केम टू माई ट्रेनिंग प्रोग्राम बिट लेट, एक 5 मिनट लेट हो गया उसमें. आई आस्क हिम यार भैया क्यों लेट हो गया, तो बोले सर कल थोड़ा पार्टी हुआ था तो उठने में थोड़ा देर हो गया. आई आस्क हिम कि पार्टी क्यों हुआ था, तो ही सेड कि सर कल दोस्त का बर्थडे था. तो मैंने पूछा कि दोस्त का बर्थडे क्यों था, तो बोला सर दोस्त का बर्थडे इसलिए था क्योंकि वो पैदा हो गया था. तो मैंने बोला कि नाउ इफ यू कैन स्टॉप हियर, तो जो जो सवाल मैंने पूछे वो सभी सवालों के जवाब उसने मुझे दिए, और सभी सभी सवालों के जवाब वॉज 100% वैलिड. लेकिन ये सभी चीजों में हमने अगर देखा तो इसका कोई कनेक्शन अगर लगाया, बीच में के पूरे गायब कर दिए, तो आज क्यों लेट हो गया, तो उसका दोस्त कई सालों पहले पैदा हुआ था. तो इज देयर एनी कनेक्शन बिटवीन बोथ ऑफ देम? एब्सोल्युटली नॉट. रीजंस वैलिड थे, 100% थे, लेकिन पूरे यूजलेस थे. सो अल्टीमेटली रीजन ओरिएंटेड, रिजल्ट ओरिएंटेड, हर चीज में रीजन आते हैं, हर चीज में. लेकिन एंटरप्रेन्योर एक ऐसा प्राणी होता है जो 100% रिजल्ट ओरिएंटेड होता है. उसको रीजन से कोई लेना देना नहीं होता, चाहे कोविड हो या कोरोना हो या लॉकडाउन हो. व्हाट इज ऑल अबाउट रिजल्ट. तो रिजल्ट प्रोड्यूसिंग जो होता है वो एंटरप्रेन्योर होता है, जो रिजल्ट प्रोड्यूसिंग नहीं होता है वो एंटरप्रेन्योर नहीं होता है. वो कौन होता है ये बोलने के लिए आई डोंट वांट टू डिस्क्रिमिनेट, लेकिन प्रोबेबली एम्प्लॉय हो सकता है या फिर और किसी कैटेगरी में हो सकता है. बट दिस इज समथिंग लाइक द पीपल हु आर एब्सोल्युटली रिजल्ट ओरिएंटेड, दोज आर हैविंग ब्राइटर चांसेस एंड मोर चांसेस ऑफ बिकमिंग एन एंटरप्रेन्योर. आई हैव सीन सेवरल पीपल एज वेल जिनको हम लोग पर्सनल मेंटरिंग एंड कोचिंग भी करते हैं, उसमें दिखता है दे हैव फुल ऑफ वैलिड रीजंस. Everyone has a reason. Everyone. Life is full of reasons. But apart from that, so we need to become a result oriented and reason oriented. That is what is the ultimate thing what we need to be make sure while becoming an entrepreneur kind of thing. Now, a chota sa segment before closing down this particular thing is there is again a thin line between present and available. Bahut log bolte hai ki mujhe khud ko wahan pe rehna padega. और बहुत लोग बोलते हैं कि मैं जब तक नहीं जाऊंगा तब तक ये बिजनेस नहीं होगा. जैसे कि फॉर एग्जांपल रेस्टोरेंट. सो अ टिपिकल रेस्टोरेंट हियर हैविंग अ हैबिट ऑफ शाम में 7 से 11 वहां पे जाके बैठेगा, लेट नाइट खाना खाएगा और घर पे वापस आएगा. आई वाज हैविंग आल्सो रेस्टोरेंट. मेरा भी रेस्टोरेंट था, 11 साल मैंने रेस्टोरेंट चलाया था और मेरा रेस्टोरेंट रात में ज्यादा चलता था. जो लोग मुझे जानते हैं उनको पता है, वसुधा आल्सो नोज मी, कि हमारा रेस्टोरेंट रात में, फिर बाद में यू नो लाइक हेल्थ कॉम्प्लिकेशंस एंड एवरीथिंग कमिंग. Then certainly, certain after book reading and everything, I and attending several programs, I came to know one very prominent thing is all about कि ये सब चीजों में हम जब काम कर रहे थे तो इसमें एक चीज ध्यान में आ रही थी कि अरे मुझे business counter पे बैठ के करने में interest है या counter पे नहीं बैठ के करने में interest है. So this is basically, so you may not be present. Like आज मैं UEI Institute में present नहीं हूँ, but I am available for delivering this particular webinar. So once you start knowing the difference between being present and being available, you are having a you know more possibility of becoming an entrepreneur. So entrepreneur shayad uske jahan pe uska business hai, organization hai, wahan pe nahi rahega, lekin uska business chalu rahega and he is available. So, available hone ke liye hum log ek example le sakte hain, jaise ki CCTV camera. CCTV camera aapne laga ke rakhe, aapke mobile pe bhi aap CCTV pure footage dekh sakte ho. So whenever there is an VIP customer is entering in your restaurant or in your organization, you can immediately go and attend him. So abhi being present, being available ka bahut bada difference isko samajh mein aa gaya. So he is having a
brighter chances of becoming an entrepreneur for the hospitality industry. Now, whatever we have discussed is all about hospitality industry mein entrepreneurship, entrepreneur banne ke liye humne jo kuch bhi abhi discussion kiya wo hai. Manufacturing and trading, I don't know because I don't, but entrepreneurship ek basically a quality hoti hai jo kahin bhi. Like for example, managers. So once a person is doing MBA, तो MBA होने के बाद वो एक बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन होता है, तो चाहे उसको दूध बेचना हो, चाहे उसको शक्कर बेचनी हो, चाहे उसको इवेंट बेचना हो, चाहे उसको क्रिकेट का ग्लोव बेचना हो, सो ही इज बेसिकली अ मैनेजर. सेल्स पर्सन एक सेल्स पर्सन होता है, चाहे उसको कोई भी चीज बेचनी है. वैसे एंटरप्रेनर एक एंटरप्रेनर होता है जिसमें उसको सबसे पहले वे ऑफ डूइंग और वे ऑफ बींग का फर्क देखना चाहिए, बींग प्रेजेंट एंड बींग अवेलेबल का फर्क देखना चाहिए, उसके बाद में उसको देखना चाहिए रीजन एंड फर्क, उसके बाद में लिसनिंग एंड कम्युनिकेशन का फर्क. So these are certain steps when actually focusing on to become an entrepreneur for especially the hospitality industry. Friends, this industry is having an excellent view. जब तक आदमी है तब तक वो खाना खाएगा. जब तक इंसान इस पृथ्वी पे है तब तक वो खाना खाएगा. Hospitality industry will never go off anytime. So ये COVID is a temporary break for introspect yourself. And think on what huge and what big can be achieved in coming future. क्योंकि ये एक छोटा सा मेहमान है, कुछ दिनों के लिए अपने अपने साथ रहेगा और बाद में उसको चला जाएगा. But the thing is, जब तक इंसान है तब तक वो खाएगा बाहर जाके, जब तक इंसान है तब तक वो घूमेगा, जब तक घूमेगा तो उसको रहने के लिए होटल चाहिए. So ये एक इंडस्ट्री है, इसका रिसेशन का इसके ऊपर कभी भी किसी भी तरह का इम्पैक्ट नहीं होता है, क्योंकि लोग बाहर जाएंगे ही, आएंगे ही और रहेंगे. So that's all for today, guys. And due to time constraints, we need to conclude. I think this is 49 minutes. Vasudha, you have allowed me for 45 minutes. I hope I could able to deliver as much as I can in this class. Yes, sir. Rahul, just I would like to introduce my. Director, head of the department, Mr. Rakesh Sharma from the corporate office. Hi, Rahul. Sir, good afternoon. Yeah, good afternoon, Rahul. How are you? Very well. Fine. It was a really motivating and convincing, session on entrepreneurship. I really, I mean, my hats off, for the great delivery, It's perfect. Thank you. Thank you very much. I hope able to deliver the required things, whatever it's supposed to be done. Oh, yes, definitely. No doubt of it. It was coupled with the practical hands-on experience, that was the best part of it, Thank you very much. It was a practical experience, learning experience, That's what. It was just about a show. Rather than giving a lecture, I believe in sharing something of my life so that it becomes a reality. Exactly, And that's what is the practical life, exactly. That's how the life is going to be. Certainly. Great, lovely. Thank you, Vasudha. Thank you, sir. Rahul, thank you very much from the UAI Global, given your such a valuable time just to guide our students. So definitely, it was enlightening. And future, we can see the many more entrepreneurs from the batch. So thank you so much once again. So hope so in future also we'll be in touch. So we may require one or few more sessions from you just to motivate our students. Absolutely. Okay. Thank you very much, Vasudha. Thanks for inviting me. And everyone, thank you. Stay safe, take care. Yes. Thanks a lot, sir. Thank you, sir. Thank you so much. Thank you so much. It was really good. Thank you, sir. Bye. Bye.